कोई पिछे थले देख रहे ने सोचा च डुबे ने पर नहीं सोचते आए मेले चा तो पढ़ते अखबार पे पौजी बड़े दुख की गल है कि महफिल च बैठे हो अखबार पढ़ने का टाइम घर ही बहुत मिलता इस सोसाइटी ने उपराला किया थोड़े लिए ये मेला लगता थोड़े लिए एंटरटेनमेंट तो तुम अखा मरी जाओ तो अखबार पढ़ी जाओ मैनू पता कि बर्फ पई है घरों मुंह धो के आए नहीं पर कोई नहीं हसो तो सही थोड़ा जहा हस के रहो तो सारे कट्ठे हसोंगे अरे नहीं हस और बनाती हसी हसोंगे दोस्तों ऐसा है कि साढ़े प्रधान साहब ने पिछले जगजीत सिंह जी सिद्धू इन्होंने उपराला करके ते ये फंक्शन जिहड़ा जग जीवदियां दे मेले ये उदीकिया सी बहुत अच्छा फंक्शन ये नूं कोई समझे इहदे विच कोई बाहरले आर्टिस्ट नहीं होंदे अपने लोकल जिहड़े मैंबर ने इन्हों चांस मिलता है कि चलो अपनी गलबात या जो उन्होंने कोई कहन की संभावना तो कह सकते हैं पर सुनना तो चाहिए थोड़ा फर्ज बनता सुनो जो तालियां नहीं मारनिया ना मारो जो नहीं समझ आती तो मेज थप छपा दौ पर पहले तालियां मार दो ताकि मैनू पता लगे तालियां फट गई नहीं अले भी कई बंदे हाथ बंद करे तालियां तो मार दो कम से कम मेला मेला हर कोई कहता मेला मेला हर कोई कहता ते मैं भी कहता मेला ते जिस मेले विच मेल ना होवे ओ मेला काला मेला जिस मेले विच मेल ना होवे ओ मेला काला मेला कहना उठ फरीदा सुतिया उठ फरीदा सुतिया कोई मेला वेखण जा उठ फरीदा सुतिया कोई मेला वेखण जा मत कोई बख्शैया मिल गए मिल जाई ते तू ही बख्शण जा तू ही बख्शैया जा ये दो दो चार चार लाइना दे एक तो मैं हमने ख्याल आया सी अपने वो कह रहे थे लखनऊ के बशहरे की गल कर रहे थे मैं भी एक बशहरे में गया तो उत्थे एक शायर सी वो मेले के विच लेट आई तो उन्हें पता सी भी लोगों ने हुण पत्थर मार देने मतलब हो हा मचा रहे हैं वो स्टेज से भजदी आई ते आके माइक फड़ के कहती मैं लेट आई हूं मैं लेट आई हूं मैं लेटी थी वो मेरे ऊपर लेटा था वो जनता चुप हो गई लवी की कह रही है कहीं मैं लेट आई हूं मैं लेटी थी और वो मेरे ऊपर लेटा था मैं कह ना सकी हट परे क्योंकि वो मेरा बेटा था मैं कह ना सकी हट परे वो मेरा बेटा था सिद्धू साहब सहारा में रह के कैश ज्यादा मजे में है जो समझ आ जाए पताई मार दे जो ना समझ आ रहे ना ही मारे कोई गल सहरा में रह के कैश ज्यादा मजे में है दुनिया समझ रही है कि लैला मजे में है बर्बाद कर दिया हमें परदेश में मगर बर्बाद कर दिया
हमें परदेश में मगर मां कह रही है कि बेटा बड़े मजे में है। ये नहीं समझ आई तो बहुत समझ असी पागल तेरे पिछे ते तू पागल किसी होर दे पिछे असी पागल तेरे पिछे ते तू पागल किसी होर दे पिछे अगों वो पागल किसी होर दे पिछे ते सारे पागल अगे पिछे नहीं समझ आए तारी हम मेरे एक बड़े सज्जन मित्र है सारे दे सांझे मकताल सिंह जी ओजला एक ऐसी शख्सियत है कि इन्हों लोग दुखी बड़े करते थे पर इन्हों तो बगैर रह नहीं सकते जिधर कि सोसायटी गांव तो इदा लगता भी कोई घाट है ये मेरे ना एक बैठे एक अपने दुख फोड़ रहे थे कि कहते मैनू गला कोई खराब है दवाई ना करना की कहते योजना सर मैं बोलना सर अपनी घर की गल कर रहे थे मैं बोलता सा वो सुन ली सी मैं बोलता सा वो सुन ली सी वो विच कदे ना बोली सी अपने घर की गल कर रहा है मैं बोलता सा वो सुन ली सी वो विच कदे ना बोली सी ते वो बोलती सी मैं सुन रहा सा मेरी जीभा गूंगी बोली सी हुण दोवे कठे बोलदे आ हुण दोवे कठे बोलदे आ ते सुनदा कुल महला है कोई कहिंदा ये चली है कोई कहिंदा वो चला है मैं बोलदा सां वो सुनदी सी वो विच कदे ना बोली सी वो बोली सी मैं सुनदा सां मेरी जीभा गूंगी बोली सी हुण दोवे कठे बोलदे आ ते सुनदा कुल महला है कोई कहिंदा वो चली है कोई कहिंदा वो चला है एक और शेर छोटा जिहा हिंदी का तू बेवफा है तू बेवफा है तो ले एक बुरी खबर भी सुन ले तू बेवफा है तो ले एक बुरी खबर भी सुन ले कि इंतजार मेरा कोई दूसरा भी करता है तू बेवफा है तो ले एक बुरी खबर सुन ले कि इंतजार मेरा कोई दूसरा भी करता है हसीन लोगों से मिलने से एतराज न कर हसीन लोगों से मिलने से एतराज न कर ये जुल्म वह है जो शादीशुदा भी करता है ये जुल्म वह है जो शादीशुदा भी करता है टाइम था क्या बस करिए अजय सर मैं अपने मुद्दे से आए नहीं जेड़ा मैं बोलना कहते कौन कहता है कि बूढ़े इश्क नहीं करते इश्क तो करते हैं पर लोग उन पे शक नहीं करते और बूढ़ों में भी इश्क का सिलसिला होता है आम तब मीठा होता है जब पिंपला होता है आम तब मीठा होता है जब पिंपला होता है हूं मैं अपने मुद्दे से आ रहा टाली हेठा मिलने का वादा उन्हें किया हाँ जी टाली हेठा मिलने का वादा उन्हें किया टाली जिथे दसी आ सो उथे तो खजूर है टाली हेठा मिलने का वादा उन्हें किया टाली जिथे दसी आसू उथे तो खजूर है तुसी दसो ये विच मेरा की कसूर है तुसी दसो ये विच मेरा की कसूर है लो जी हुण मैं अपने मुद्दे से आ गया
ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਚ ਦੇਣਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਬੋਲ ਚੁੱਕਣ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਹ ਸੈਕਟਰੀ ਨੇ ਮੰਨੀ ਭਿੱਜੀ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਸੀ ਚਾਹ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਲੱਸੀ ਚਾਹ ਦਾ, ਚਾਹ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੁਣਨ ਦਾ ਵੀ ਚੰਗਾ ਧਿਆਨ ਰਹਿੰਦਾ। ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਲੱਸੀ ਔਰ ਚਾਹ ਦੇ ਬਾਰੇ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਆਪਸ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹ ਲੜਦੀ ਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਸੁਣਨਾ ਹੀ ਪਏਗਾ ਹੁਣ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੁਸੀਂ ਬਾਅਦ ਕਰਨੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸੁਣਨਾ ਹੀ ਪਏਗਾ। ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ 5 ਮਿੰਟ, ਚਾਹ ਲੇਟ ਕਰਦਾ ਤੇ ਚਾਹ ਦਾ ਮੈਂ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗਾ, ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਾਂਗਾ। ਜਿਹਨੇ ਪਿਸ਼ਾਬ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾਣਾ ਜਾਓ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈ ਲਓ 2-4 ਮਿੰਟ। ਹਾਂਜੀ ਲਓ ਜੀ, ਲੱਸੀ ਔਰ ਚਾਹ ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਇਹੀ ਸੀਗਾ ਜਿੱਦਾਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਘਰ 'ਚ ਬਹਿ ਜਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣੇ ਖਟਾਉਂਦਾ ਤੇ ਕਈ ਕੁਛ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਵਿਹਲਾ ਹੀ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਲਾਸਟ ਸੀ ਐਤਕੀ ਹੈਗੇ ਲੱਸੀ ਔਰ ਚਾਹ। ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਮਝ 'ਚ ਵੀ ਆ ਜਾਵੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਰਹਿੰਦਾ। ਲੱਸੀ ਚਾਹ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ, ਲੱਸੀ ਚਾਹ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਮੈਂ ਗੋਰੀ ਗੋਰੀ। ਲੱਸੀ ਚਾਹ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਮੈਂ ਗੋਰੀ ਗੋਰੀ, ਤੂੰ ਕਾਲੀ ਕਲਵੱਟੀ, ਮੈਂ ਨੀਂਦਰ ਦਾ ਸੁੱਖ ਸਿਉੜਿਆ, ਤੂੰ ਜਗਰਾਤੇ ਪੱਟੀ, ਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਚਾਈ ਚਾਈ ਛੰਨੇ ਅੰਦਰ ਛਿੜਕਾਂ, ਕਿਹੜਾ ਸਮਝੇ ਮੇਰੀ ਅਲਿਸ਼ਕਾਂ ਤੇ ਕੌਣ ਸੰਭਾਲੇ ਡਲਕਾਂ, ਤੇ ਰੰਗ ਮੇਰਾ ਵੀ ਮੱਖਣ ਵਰਗਾ। ਲੱਸੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਤੇ ਰੰਗ ਮੇਰਾ ਵੀ ਮੱਖਣ ਵਰਗਾ, ਰੂਪ ਮੇਰਾ ਵੀ ਸੁੱਚਾ, ਦੁੱਧ ਮਲਾਈ ਮਾਂ ਪਿਓ ਮੇਰੇ, ਮੇਰਾ ਅਸਲਾ ਉੱਚਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਰਿੜਕਣ ਬੈਠੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਰਿੜਕਣ ਬੈਠੇ ਉਸ ਤੇ ਵਾਰੀ ਜਾਵਾਂ, ਖੜਕੇ ਢੋਲ ਮਲਾਣੀ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਪੰਗੜੇ ਪਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਬਣਾਵਾਂ, ਤੂੰ ਭਈ ਸਿਹਤ ਵਿਗਾੜੇ, ਮੈਂ ਭਈ ਠੰਡ ਕਲੇਜੇ ਪਾਵਾਂ, ਤੂੰ ਭਈ ਸੀਨੇ ਸਾੜੇ। ਤੇ ਚਾਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਚਾਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਪੈ ਗਈਆਂ ਨੀ ਮਾਈ ਬੱਬੋ, ਚਾਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਪੈ ਗਈ ਹੈ ਨੀ ਮਾਈ ਬੱਬੋ, ਮੇਰੇ ਮਗਰ ਤਗਾਣੇ ਮੇਰੀਆਂ ਸੁਰਖੀਆਂ ਭਰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲੋਕ ਸਿਆਣੇ। ਕਿਉਂ ਚਾਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲ ਡਰਿੰਕ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੇਰਾ ਹੁਸਨ ਪਛਾਣਨ ਜਿਹੜੇ, ਸਮਝੋ ਜੀ ਮੇਰਾ ਹੁਸਨ ਪਛਾਣਨ ਜਿਹੜੇ, ਦਿਲ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਠੱਕਣ, ਮੇਰਾ ਰੰਗ ਕਲਿਖਣ ਉੱਤੇ ਲੈਲਾ ਵਰਗੀ ਲੱਗਣ, ਪਿੰਡੇ ਦੀ ਮੈਂ ਪੀੜ ਗਵਾਵਾਂ, ਜੜਫ ਕਹਿਣੇ ਮੋੜਾਂ, ਠਰਿਆ ਹੋਇਆ ਜੁੱਸਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਗਲਾਂ ਟਕੋਲਾਂ, ਤੇ ਤੂੰ ਇਹ ਖੰਘ ਜ਼ੁਕਾਮ ਤੇ ਜਦ ਇਹ ਚਾਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਨੂੰ ਲੱਸੀ ਨੂੰ, ਤੂੰ ਇਹ ਖੰਘ ਜ਼ੁਕਾਮ ਤੇ ਨਜ਼ਲਾ ਕੀ ਮੈਂ ਗਿਣ ਗਿਣ ਦੱਸਾਂ, ਮੇਰੇ ਡਿੱਗੇ ਘੁੱਟ ਉਤਾਰਨ ਚੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਕੱਸਾਂ, ਤੇ ਕੱਜੀ ਰਹਿ ਤੂੰ ਕੱਜੇ ਅੰਦਰ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫਾਂ, ਉਹ ਜੇ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਮੇਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਰੱਖਾਂ ਪਈ ਤਸ਼ਰੀਫਾਂ। ਲੱਸੀ ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਗੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਜਾਓ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈ ਲਓ 2 ਮਿੰਟ ਦੀ, ਅੱਛਾ ਠੀਕ। ਲੱਸੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜਾਤ ਪੁੜੇਤਨ ਹੋਵੇ, ਚਾਹ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਲੱਸੀ ਆਪਣੀ ਜਾਤ ਪੁੜੇਤਨ ਹੋਵੇ, ਮਿਸ਼ਰੀ ਨਾਲ ਨਾ ਲੜੀਏ, ਨੀ ਕਲਮੀਏ ਕੌੜੀਏ ਤੱਤੀਏ ਭੈੜੀਏ ਲਥਰੇ ਸੜੀਏ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਲੱਸੀ, ਜੇ ਆਪਣੀ ਜਾਤ ਪੁੜੇਤਨ ਹੋਵੇ
मिश्री नाल ना लड़िए नहीं कलमुइए कौड़िए ततिए पैरी नखरे सड़िए ना कोई सीरत ते ना कोई सूरत मो कोई ना मथा सूता इंज जापे जीवे जिन पहाड़ों लथा। एक पे ताजा मादा तक मैं साहब ही लगा मैंने कुछ हकीकत अपनी बनी फिरे तू रानी शू शू करता होके पसदा कौड़ा तत्ता पानी तू भुख तेरी दुश्मन वैर की तेरी बड़ियाई बंदिया की तू चर्बी खोए नाले कदे वड्याई तेरा चोया कतरा चारा कतरा जे डिप पे कपड़े के उत्ते कहना तेरा टिका कतरा जे कपड़े मुतरकावे सालम गाची साबन खुल जाए दाग ना वदा जावे ते चार कहती है वो मेरे सिर तू भांडे भन्ने लै हुण तेरी वारी तेरिया भी करतूता जाने वस्ती दुनिया सारी और तेनू पीण लई जे कोई भांडे दे विच पावे ठिंडा हो जावे भांडा ते नाले मुश्क ना मली जावे ते तेनू मुढ तरीन तो लगियां रब दियां मारां तेरे कोलो खटियां लोकां ने खटियां जियां डकारां मेरा कुछ परे तेरिए जे उड़ारी मारे अगे लंघ जाए सोच दा पंछी पिछे रह जन तारे मैनू पी के शायर कर दे मैनू पी के शायर कर दे गल्ला सुचिया खरियां मैं ता ख्याल दी डोरी उत्ते नित विचारां परियां मैं की जाना तेरिया बड़कां मैं की समझा तेनू मैं की जाना तेरिया बड़का मैं की समझा तेनू ले दुध करे इंसाफ ते मंजूर है बीबी मैनू हुण दुध ते गल आ गई है भाई जे इंसाफ करे भाई तू लस्सी चंगी है या चाह चंगी है ते वो कहते भी जो इंसाफ करेगा दुध वो मैनू मंजूर है ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿਓ ਇੱਥੇ ਸੰਧੂ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੋ ਭਾਜੀ ਬੈਠੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਦਿਓ ਕਹਿ ਕਿਸੇ ਮੈਂ ਕੀ ਜਾਣਾ ਤੇਰੀਆਂ ਫੜਕਾਂ ਮੈਂ ਕੀ ਸਮਝਾ ਤੈਨੂੰ दुल करे इंसाफ ते मंजूर है बीबी मैनू दुध कहता है यार बिठा दो टाइम हो गया तो किसी और को दे दो मौका दो तीन लाइना है क्या कि हम टाइम तो लग जाए एक मिनट भी सुनो इन्हों चाह ला लैन दो चाह तो मेरा दसेगा घंटे पर चाह पीड़ी पे मैं की जाना तेरिया बड़का मैं की समझा तेनू दुध करे इंसाफ से मंजूर है बीबी मैनू हूं दुध कहता है कैसे मैं की बोला कुड़ी इतने मैं की बोला कुड़ियो मसला ढा औखा दुनिया जेड़ा पाया जे नहीं खुलना एडा सौखा ये हम दो तजीबों का मुकाबला ਕਹਿੰਦਾ ਘਰ ਦਾ ਜੀਏ ਹੁਣ ਤੇ ਚਾਹ ਵੀ ਦੁੱਧ ਕਹਿ ਰਹੇ ਘਰ ਦਾ ਜੀਏ ਹੁਣ ਤੇ ਚਾਹ ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਤੇ ਲੱਸੀ ਮੇਰੀ ਜੰਮੀ ਜਾਈ ਪੁੱਤਰਾ ਨਾਲੋਂ ਅੱਗੇ ਦੋਵੇਂ ਮੇਰੀ ਪੱਤ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਕਿੰਝ ਲਖੇੜਾ
छेड़ लिया जे जुगो वखरा एक ही तुसा बखेड़ा किनू मैं सियाणी आखा। लस्सी और चाल विच कह रहे किनू मैं सियाणी आखा किनू आखा चली दोवां पासे रिश्ता मेरा मैनू खिच दवली ते सती जी मतरेई हुंदी चंगे होण जे मापे मेरा वोट है दोवां वले निबड़ लो तुसी आपे। चाह कह ली है मैं तो निबड़ लवांगी इनू चाचा मैं तो निबड़ लवांगी इनू चाचा कलम कली ते शुक्र खुदा दा मैं ना हुई एने वर्गी चली शहर विच ना इनू कोई कितने भी नू लांदा हर कोई मेरिया सिफता करता सदके हो जानता। लस्सी कहती है वाइंड अप कर। लस्सी कहती है सांभी रहो नी चैन एक बेगम सांभी रहो नी चैन एक बेगम ते ठप्पी रख वड्याईया मैं की दसा घर घर गेड़िया तुंद चवातियां लाईया गल्ला करदिया थकदी नहीं तू जीव नू लाली ताला खंड भी कौड़ी कीती आ ते दुध भी पीता ही काला बहुत ही बुड़बुड़ ना कर बीबी ना कर इंटा धक्का तेरी जे कुचजी कोजी मेरे नाल धक्का ते मेरी चौधर चार चफेरे तेरी मनता थोड़ी मैं देसर दी सूबे लाली ते तू पर देसर छोरी चाह जी भग नहीं रही सी ना कहने देश पराए राणी खानी तू साई बन बैठी जी देश पराए राणी खानी तू साई बन बैठी मंगन आई सी अग ते आपे करवाली बन बैठी रब करे दी इको वाली कुट परे कोई तेरा इको वाली पीले गर्म गर्म रब करे नी इको वाली कुट परे कोई तेरा तेरा भी अंग्रेजा वांगो पटिया जाए नी डेरा तेरा भी अंग्रेजा वांगो पटिया जाए नी डेरा।